साल 1967 की बात है। इंग्लैंड में 6 लोग एक गुफा की खोजबीन कर रहे थे। जब वो गुफा के अंदर थे तभी बाहर बारिश शुरू हो गई, लेकिन थोड़ी ही देर में वो बारिश तेज तूफान में बदल गई। भीतर से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढते ढूंढते उन्हें पता चला कि हर रास्ते पर पानी भर चुका है। चारों तरफ से बाढ़ का पानी आ गया था और अब वो गुफा के अंदर ही फंस गए थे, वो भी ऐसे हिस्से में जहाँ आज तक कोई गया ही नहीं था। बचाव टीम को तुरंत बुलाया गया। वो लोग भी गुफा में उतरे, लेकिन पानी इतना बढ़ गया था कि कुछ कर ही नहीं पाए। लाख कोशिशों के बाद भी उन 6 लोगों को बचाया नहीं जा सका। अंत में सबकी जान चली गई।